तो भाई जी अल्टो K10 है अपना कन ड्राई क्लीन खातर और ये गाड़ी की ट्राई लिया बाद में बेरो पाटे हो की को रेडिएटर आवाज करे तो इन्हें चेक करे बाद में देखे कि का गुटका कौन लग रहा था अपना गुटका लगा दिया। दूसरों को राइट साइड को एक्सल आवाज करो तो बिना अपना नयो गाल दियो। तीसरों को लेफ्ट साइड को बेरिंग भी आवाज करो तो बिना अपना नया गाल दिया। और बाद में को डैशबोर्ड भी आवाज करो खड्डा खोला में पड़ा बाद में तो बिना अपना पूरा निकाल के का नट बोल्ट चेक करे बे बाद में ढीला तो बन टाइट करके एकदम बढ़िया तरीका से डैशबोर्ड ने जचा दियो। और बाद में का एसी का बटन भी जाम हो रहा है जो कि फिरकी फारकी ने ग्रीस पानी लगा अपने ओके कर दी। बिका बाद में गाड़ी की ड्राई क्लीन नहीं तो भी गाड़ी की छत ना अपना बाहर निकाल के बढ़िया तरीका से वॉश करे। सीट पूरी तरीका से बाहर निकाली और बढ़िया तरीका से भी ना वॉश करे। और ये की मेट कम्बल भी आपने बढ़िया तरीका से वॉश करे। और ये सारी चीजें सूख्या बाद में आपने गाड़ी की फिटिंग चालू कर दी। और गाड़ी की फिटिंग होया बाद में गाड़ी एकदम अंदर से नई जैसी होगी। और बाद में गाड़ी की आपने ट्राई लेके आया तो गाड़ी एकदम साइलेंट ही।